एक गांव में रामू नाम का एक मेहनती किसान रहता था। वह रोज सुबह उठकर खेत में काम करता था। उसके पास थोड़ी सी जमीन थी, लेकिन वह पूरी लगन से फसल उगाता था। एक साल बारिश बहुत कम हुई, जिससे फसल सूख गई। रामू निराश नहीं हुआ। उसने कुआं खुदवाया और पानी से खेत सींचा। उसकी मेहनत रंग लाई और अगली फसल खूब लहलहाई। गांव के लोग उसकी तारीफ करने लगे। रामू ने सिखाया कि कठिन समय में भी धैर्य और मेहनत से सफलता मिलती है। शिक्षा: परिश्रम का फल मीठा होता है।